दिल्ली और यूपी में भारी बारिश होने की संभावना है। केरल में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। असम में भारी बारिश होने के कारण हालात बिगड़ गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली में कई दिनों तक आसमान में बादल छाए रहने की संभावना है। आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार इस बार मानसून समय से पहले आ गया है। केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र और असम समेत कई राज्यों में बारिश के कारण हालात बेहाल हो गए हैं। जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने शुक्रवार को कहा है कि हमारी सरकार हर आपात स्थिति से निपटने के लिए तैयार है। अरुणाचल प्रदेश और मेघालय में भारी बारिश होने के कारण असम की स्थिति बिगड़ गई है। असम के गुवाहाटी में गुरुवार रात से तेज बारिश हो रही है। 9 लाख लोगों के बिजली कनेक्शन काट दिए गए हैं। मौसम विज्ञान विभाग के आंकड़ों के अनुसार असम के कई जिलों में रेड अलर्ट जारी कर दिए गए हैं। पिछले हफ्ते भारतीय मौसम विभाग ने कहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून 24 मई को केरल तट पर दस्तक दे चुका है, जो कि अपने सामान्य समय से एक हफ्ते पहले है।